अगर आपको भी ये शिकायत है कि छाती में बार बार बलगम जम जाता है, जिसकी वजह से खांसी बहुत ज्यादा आती है, छाती चढ़ती है आपकी जैसे कि जम करती है उस तरह की, या छाती में आपको दर्द की शिकायत है, तो एक बहुत छोटा सा उपाय है। 1 चम्मच देसी शहद ले लीजिए, उसके अंदर में 5 ग्राम छोटी चम्मच से हरड़ का पाउडर मिला लीजिए, उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और चाट चाट कर खा लीजिए। उसके ऊपर से पानी और दूध बिल्कुल नहीं पीना है। 15 मिनट के बाद चाहे तो आप पानी और दूध पी सकते हैं। ये लगातार आप 7 दिन कीजिएगा। 7 दिन में आप देखेंगे कि आपका बलगम पिघल कर अपने आप निकलना स्टार्ट हो जाएगा।